ये धूप है या तंदूर, लेकिन जब साथ हो इंडकूल दुबई सीरीज एसी, गर्मी की क्या औकात। ये बीस्ट 60 डिग्रीज तक की गर्मी को बोलता है ठंडा ठंडा, कूल कूल। इंडिया का पहला 1.5 टन इंडिजीनियस एसी विद 26 इंच ODU, देसी एसी, दुबई वाली चिल। और भाई ये कोई ऐसे वैसे एसी नहीं है। इंडियन रेलवेज, इसरो, PNB, NTPC, HAL, BSF, इंडिया पोस्ट, ये सब रेप्यूटेड गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन लगवा चुके हैं इंडकूल। भरोसा भी फुल, ठंडक भी फुल, स्मार्ट कूलिंग, स्टाइलिश डिजाइन, कम बिजली का बिल, और हाँ, गर्व के साथ बोला जा सकता है मेड इन इंडिया बॉस। तो अब गर्मी से मत घबराओ, इंडकूल दुबई सीरीज लगवाओ। भारत में बना, भारतीयों का विश्वास, मेड इन इंडिया, मेड फॉर इंडियंस।